everyone. My name is Adit Agarwal. ये है मेरा YouTube चैनल. हेलो फ्रेंड्स, थर्सडे मॉर्निंग सुबह के 9 बज रहे हैं और आज का माहौल कुछ अलग है. डैलिस में स्नोफॉल होना एक ड्रीम जैसा है जो हमारे लिए काफ़ी अनएक्सपेक्टेड था. तो गाइस हमारे यहाँ स्नो गिरी है बहुत सारी. आराम से पट्टी तो ले लो. फ्रेंड्स, ये नाइट व्यू है. नाइट में भी स्नोफॉल हो रहा है. तो गाइज़, ये था हमारा डैलिस स्नोफॉल का फर्स्ट एक्सपीरियंस. आप सबको कैसा लगा? हमने तो बहुत इन्जॉय किया. प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें. थैंक्स फॉर वॉचिंग.